बेटा। फेंकू? अरे क्या हो गया इसको? फेंकू? क्या हुआ? क्या बेटा? अरे बेटा पानी पी ले, पानी पी। बेटा ऊपर देख, ऊपर देख, ऊपर। अरे कुछ नहीं, कुछ अटक गया होगा। लाइए मैं उल्टा करके एक हाथ मारूंगा, ठीक हो जाएगा। अरे अरे हो जाएगा नहीं, हो गया है। देखो क्या मस्त टकाटक हो गया है। अरे क्या हुआ आप सबको? खांसी तो सबको आती है, इसमें इतनी टेंशन लेने की क्या जरूरत है। चलो चलो खाना खाते हैं। क्या बेटा? चलो अभी चलो चलो आ जाओ, आ जाओ। ऊंधियों में मिर्ची थोड़ी सी ज्यादा है। लेकिन हमें तो तीखा नहीं लगा। वैसे हमारे घर में कम तीखा खाना ही बनता है। अच्छा ये खा के देखिए। Left, right, left. अरे पानी। आयुषी, अरे गड़बड़ कैसे हो गई? मैंने कुछ नहीं किया दादाजी। अरे तो फिर इसी के खाने में इतना तीखा क्यों है? जाने दीजिए बाबूजी। अब हो सकता है आयुषी को पता लग गया हो कि मुझे तीखा खाने का शौक है। बल्कि मुझे तो इस बात की खुशी है कि वो मेरी पसंद और नापसंद के बारे में पता कर रही है। वैसे ऊंधियो बहुत अच्छा है। अरे भाई पोपट, ये तो परफेक्ट बहू है आयुषी हमारे घर के लिए।